दिल्ली में पोल्यूशन लेवल खतरनाक स्तर तक पहुंच चुका है। दोस्तों, अगर आप खांसी से परेशान हैं तो एक छोटा सा उपाय बताता हूं। अदरक के टुकड़े में थोड़ा सा चुटकी भर काला नमक छिड़क कर दांतों के नीचे रख लीजिए। इससे अदरक धीरे धीरे आपके गले तक पहुंचता है। दोस्तों, 5 से 8 मिनट तक ये उपाय कीजिए। निश्चित रूप से जो आपको लगातार खांसी की समस्या बनी हुई है उसमें आपको आराम मिलेगा।